अलमकुम्म मेरी आज की इस खास और एक और नई रिएक्शन वीडियो में आप सबका फिर से खुश और जो मेरे चैनल पर नए हैं उनको असलकुम मेरा नाम बतूल है और आप देख रहे हैं चैनल बतूल रिएक्स क्या सिर्फ कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल करना काफ़ी है एक मुसलमान होकर ज़िंदगी गुजारना एक मुसलमान होने के लिए काफ़ी है बिल्कुल नहीं बल्कि ईमान के साथ मरना कलमा पढ़ मरना सही मोमिन की पहचान है मुसलमान और मोमिन में ये खास फ़र्क आज आप भी समझ लें मुसलमान के मायने वो इंसान है जो दीन इस्लाम में हो मोमिन के सही मायने वो इंसान है जिसमें दीन इस्लाम हो इसीलिए सिर्फ मुसलमान होना काफ़ी नहीं बल्कि खुद के रग रग में दीन इस्लाम को शामिल करना है दीन इस्लाम के कुछ हकाइक ऐसे हैं जिन्हें कुछ नाम के स्कॉलर्स छुपाते हैं या गलत बयान करते हैं दीन इस्लाम के कुछ राज जानेंगे अल्लाह सुबहान व ताली ने हर मुसलमान के लिए मोमिन बनने तक के सफ़र में कुछ तोहफ़े रखे हैं और वो तोहफ़े क्या हैं हम आगे जानेंगे आज के इस दिलचस्प वीडियो में हम जानेंगे कि इसमें आज़म क्या हैं इन इसमें आज़म के क्या फ़ायदे हैं इसमें आज़म के पढ़ने के तरीके क्या हैं और इसमें आज़म से हम क्या क्या फेस हासिल कर सकते हैं और सबसे बड़ा इसमें आज़म क्या है और इन इसमें आज़म को किस किस तरह किन मकासद के लिए पढ़ा जा सकता है तो चलें आप बिना वक्त ज़ाया किए आज के इस खास और दिलचस्प सफ़र का आगाज़ करते हैं अगला सवाल बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये सवाल कर रहे हैं कि इसमें आज़म की क्या हकीकत है ये क्या है इसकी क्या फजीलत है और इसको कैसे हासिल करें <laughs> इसम आज़म इसम का माना है इसम आज़म माने सबसे बड़ा तो सबसे बड़ा नाम क्या है सबसे बड़ा नाम अल्लाह का है इसलिए इमाम आज़म अबू हनीफा रही तरमाते हैं लफ्ज़ अल्लाह जो है ये इसम आज़म है भले इसके अंदर सिक्सटी थ्री, थ्री अकवाल हैं तिरसठ अकवाल हैं कि कोई कहता है ये इसमें आज़म है कोई कहता है याहू या क्यूम इसमें आज़म है कोई कहता है तमाना के निकुन्तु मिनिमी इसमें, इसमें इसमें आज़म है तो मुख्त लोगों ने मुख्त अकवाल किए हैं लेकिन इमाम आजम अबूनी रहमत फरमाते हैं कि ज़ाहिर के सारे अल्लाह के नाम है और अल्लाह के नामों में सबसे बड़ा नाम लफ्ज़ अल्लाह है क्योंकि अल्लाह जो है अल्लाह का ज़ाती नाम है बाकी जितने नाम हैं वो सिफाती नाम है और अल्लाह के सिफाती नाम एक तो वह है कि जो कुरान के गत्तों के पे लिखे हुए होते हैं नाइन्टी नाइन वो मशहूर नाम है और अलामा सूती रही फरमाते हैं एक रिवायत के मुताबिक पाँच हज़ार जो अल्लाह के सिफाती नाम है और एक रिवायत में फरमाते हैं कि पैंतीस हज़ार सिफाती नाम है अल्लाह तबारक व ताल के तो उनमें सबसे आज़म जो है वो कौन सा है तो इसमें आज़म तो इमाम आजम अब ररीफ़ा फरमाते हैं वो लफ्ज़ अल्लाह के अल्लाह अल्ला का ज़ाती जो नाम है वो अल्लाह है लिहाजा इसके अंदर ही सारी कु्वतें और ख़जाने मौजूद हैं लफ्ज़ अल्लाह के साथ जिसको मुनासबत हो गई और लफ्ज अल्लाह को जिसने अपने कल्बो जहाँ के अंदर जो है वो जो जागुजी कर दिया तो बस वो फिर जो मांगेगा अल्लाह उसको कबूल कर लेंगे क्योंकि इसमें आज़म की हकीकत यही है यही है कि इसमें आज़म के साथ जब कोई दुआ की जाती है तो अल्लाह तबारक वतान वो दुआ मोड़ता नहीं है वो यकीन उसको कबूल कर लेता है और इसमें आज़म की ताकत से इंसान कुछ भी कर सकता है तो इसलिए अल्लाह तबारक वाता दुनिया में जो वाज तौर पर बाज़िया काबिलियन को इसमें आज़म दे रखा था और उन्हीं को दे रखा था कि जिनके अंदर तो बर्दाश्त का हौसला भी था ये नहीं कि इसमें आज़म की ताकत से हरेक को फना करते फिरें तो ये जो है ना वो कहते गंजे को फिर अल्लाह आखन देता नहीं ना अपने टिंड छीन लेगा तो वही वाली बात है अल्लाह फिर इसम आज़म हरेक को देता भी नहीं है तो जिसको देता है उसके ज़रफ़ का आलम यह होता है कि कभी वो ख़बर भी नहीं होने देता कि मेरे पास इसम आज़म है इसलिए तो इसमें आजम जी वो लफ्ज अल्लाह है लिहाजा अल्लाह के साथ मुनासबत पैदा करें और अल्लाह के साथ मुनासबत ये कि उसका जिक्र करें कसरत से अल्लाह का जिक्र इसलिए एक अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जबान की नोक को सामने के दांतों की जड़ के साथ टकराएं तो लफ्ज़ अल्लाह निकलता है लिहाजा मुंह बंद हो या खुला हो आप ये जबान को टकराएं तो अल्लाह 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 निकलता है बस फरमाए इसकी आदत डाले कसरत से यहाँ तक कि इतनी आदत बन जाए कि आप चाहे ना चाहे जो जबान उससे टकराती रहे तो दिया ये होगा कि आपकी जान और रगो में लफ्ज अल्लाह रसलात कर जाएगा फिर आपकी जबान में वो ताकत होगी कि हाथ उठेंगे अभी झुकेंगे नहीं कि भर जाएंगे अल्लाह अता कर देंगे बहुत शुक्रिया बहुत अल्हम्दुलिल्लाह बिलाशुबा तमाम तारीफ़ें सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह व ताला के लिए हैं अगर आप अपनी असल ज़िंदगी में अगर कोई मकाम हासिल करना चाहते हैं तो ख़ुद को अपडेट करें और अल्लाह सुबहान व ताली के दिए गए इन इनाम से अपनी ज़िंदगियों को खास और एक अली मकाम पर ले जाएं, जहां तक अल्लाह पा के ख़ास खास अलिया कराम पहुँचें जिनके पास अल्लाह सुबहाना वाली के खास, खास, वा खास इनाम थे ज़िंदगी का असल मकसद ही यही है कि हम अल्लाह का वली या अल्लाह की वलिया बनकर मरें बिलाशुबा हर जानदार को मरना है चाहे वो किसी भी मज़हब से या किसी भी खुदा को माने भी ये ख़ुद पर डिपेंड है कि आप क्या बनकर मरना चाहते हैं एक मोमिन बनकर आफर या यहूदी बनकर लेकिन मरने के बाद सब हाजिर सिर्फ और सिर्फ़ अल्लाह सुबहाना तआला के सामने होंगे उसी दिन की तैयारी करें ताकि किसी शर्मिंदगी का सामना ना करना पड़े आज के हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि वो मोमिन बनकर रहे और मौत भी उसी पर हो अल्लाह पाक हम सबको हिदायत दे, और हक बाद दावत देने की तौफीक अता फरमाए आमीन हकूकाल अल्लाह और हकूक इबाद फ़र्ज़ नमाजों की तरह अदा करें वीडियो में साथ रहने का बहुत शुक्रिया वीडियो पसंद आए तो लाइक करें चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें मैं मिलती हूँ आप सबसे अपनी ख़ास वीडियो में जो कुछ छुपे हुए हक़ पर मबनी होगी तक के लिए मुझे दें इजाज़त असलकुम